इस ब्लॉक में मेरे पास एक चुंबक है, तो कुछ गिज्जर के सेल भी है, तो हम इनको चुंबक से चिपका के देखने वाले। तो गाइस जो गिज्जर के यार खांसी भी हो गई तुम्हारे भाई को। तो गाइस उस वाले गिज्जर के सेल है जो पुराने हो चुके हैं अभी, और नए वाले यहाँ पर रखे हैं। तो देख सकते हैं यहाँ पर देखिए। तो गाइस यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक मोटा सारा सेल है, ये भी दूसरा मोटा ही है। तो गाइस हमारे पास है कील भी, इसको चिपकाते हैं यार इसमें। तो गाइस देख सकते हो ऐसे कोई भी जैसे कि सेल पर मार के देखते हैं यार, इनको चिपका ना ले। तो गाइस कुछ नहीं हो रहा है, सेल अभी चिपक नहीं रहा। तो गाइस ऊपर से ट्राई करते हैं। ओ भाई क्या गाइस देख सकते हैं चिपक रहा है, रोया यार रोया। तो गाइस देख सकते हैं छोटी सी कील को अगर मैं इतने ऊपर से गिराता हूँ ना, तो यार चिपकती ही नहीं है यार। क्या करे तेरी यार, चौकी से गिर जाता अभी। तो गाइस तेरी यार गिरी